हेलो गाइस, आज आता हमारे पास ये ओप्पो का S7 जिसकी हालत हो रखी थी और मुझे करनी थी इसकी डिस्प्ले चेंज। चलिए इस पर काम शुरू करते हैं। ये फ़ोन पहले से ही खुला हुआ आया था तो इसको खोलने की ज़रूरत मुझे नहीं पड़ी। मैंने फटाफट इसकी पुरानी डिस्प्ले को फेंक दिया और इसकी थोड़ी साफ़ सफाई की और मैंने इसमें दूसरी डिस्प्ले लगाकर चेक की जो कि सही थी। फिर मैंने इसकी पेस्टिंग कर दी। भैया बोले कि इसमें टेम्पर्ड भी लगा दो, तो मैंने ये सुपर एक्स का टेम्पर्ड अपनी तरफ से लगाया। आप देख सकते हैं हमारा फ़ोन हो चुका है रेडी। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।